हेलो दोस्तों, इस समय मैं ऑन बोर्ड हूँ 12168 मंडुआरी मुंबई सुपरफास्ट एक्सप्रेस पे और हम गुजर रहे हैं राजघाट पुल के ऊपर से। राजघाट पुल इसको लोकल नाम से जानते हैं, करंट में इसको मालवीय ब्रिज के नाम से जानते हैं और ओरिजिनली इस ब्रिज का नाम जो है वो डफरिन ब्रिज था। तो साथ में चलते चलते मैं थोड़ी सी डिटेल आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ इस ब्रिज के बारे में। दिसंबर 1887 में इस पुल का इनॉग्रेशन हुआ था और चूँकि उस समय लॉर्ड डफरिन इंडिया का वायसराय था, तो इसलिए इस ब्रिज का नाम जो है वो डफरिन ब्रिज कर दिया गया। 1948 में इसको मदन मोहन मालवीय जी को समर्पित करते हुए इस पुल का नाम मालवीय ब्रिज रख दिया गया। और क्योंकि यह राजघाट के पास में है तो इसलिए इसे हम राजघाट पुल भी कहते हैं। इस पुल की कुल लंबाई 1 किलोमीटर से थोड़ा सा ऊपर है, मतलब 1048 मीटर इसकी टोटल लंबाई है। और ये एक डबल डेकर ब्रिज है, इसके ऊपर से रोड है और इसके लोअर डेकर पे ट्रेन गुजरती है। ये अपनी तरह से एक तरह का पहला ऐसा रेल रोड ब्रिज था जो कि पूरा लोहे के सपोर्ट पर बना हुआ है। आप देख सकते हैं इसके जो सारे पिलर जो सपोर्ट कर रहे हैं ये सब के सब लोहे से बने हैं और इस तरह का पुल इंडिया में पहले कभी नहीं था। ये ऐसा पहला पुल बना हुआ था। तो दोस्तों, ये थोड़ी सी डिटेल थी इस पुल के बारे में। कुछ आपको अगर और भी जानना है इसके बारे में तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और